तो ये ऊपर उठा मांस नाक के अंदर जो हमें सांस लेने में दिक्कत पैदा कर रहा है, तो इसको बार बार आगे पीछे डाल करके सूत्र नीति को हम खींचेंगे आगे पीछे, तो उसमें ये नाक में बढ़ा हुआ मांस अपने स्थान पर आ जाता है। आज हम आपको सूत्र और जल नीति के बारे में बतलाते हैं कि आवश्यकता क्यों पड़ी। सूत्र नीति यह एक सूत्र की होती है, लेकिन स्टार्टिंग में हम रबड़ नीति के माध्यम से इस क्रिया को पूरा करते हैं। यह रबड़ नीति है और उसके बाद हम जल नीति का उपयोग करते हैं। यह जल नीति। अब हम बतलाते हैं आपको कि सूत्र नीति अर्थात रबड़ नीति को कैसे किया जाता है, उसके बारे में मैं थोड़ा आपको बताना चाहूँगा। ये देखिए, पहले हम आराम से नाक में बादाम रोगन नहीं है तो गाय का देसी घी वो डालें, वो भी नहीं है तो षड्बिंदु का तेल प्रयोग करें। नाक में लेटते हुए 5-7 बूंद डाल दें दोनों नाकों में, और उसके बाद आप खड़े होकर के सूत्र नीति का अभ्यास करेंगे। ये जैसे मैं आपको बताता हूँ वैसे ही आपने करना है, लेकिन आपने ये देख रेख में करना है। इसका अगर आप खुद ही प्रयोग करते हैं तो उसमें नीति दाएं बाएं लग करके नाक का जो बिल्कुल नाजुक पार्ट है उसको जख्मी कर देती है, और यह घातक भी हो सकती है हमारे लिए। और ये भी मैं आपको बताऊंगा कि इसको किस प्रकार से करना चाहिए। देखिए, हम सूत्र नीति को नाक के ऊपरले भाग से लेते हैं, यूँ धीरे धीरे डालते हैं इसको। ये अंदर धीरे धीरे सरकाएंगे आराम से करते हुए, और मुंह खोल करके आराम से निकालेंगे। फिर इसके उपरांत इसको साफ करके नाक के दूसरे पार्ट में डालेंगे। इस प्रकार से यूँ इस प्रकार से निकालें। इसको साफ करके और फिर आप किसी सुरक्षित जगह पर रख दें, जैसे पॉलीथीन है उसमें डाल करके रख लें इसको। और उसके उपरांत आप जल नीति करेंगे। ये दोनों फायदे मैं आपको बाद में बताऊंगा, पहले आप ये क्रिया देख लें। ये गर्म पानी लेना पड़ता है, गुनगुना, जैसे आपको स्वाद है वैसा ही, ना ज़्यादा गर्म हो और ना ही ज़्यादा ठंडा। और इस प्रकार से करेंगे। ये नाक के इस पार्ट में, ये जो पार्ट दिखाई देता है, ये नाक के अंदर सेट करना पड़ता है, लेकिन ज़बरदस्ती ना करें। ये पार्ट यूँ आराम से लगा करके एंगल बनाएं, और ये पैदल ना जाए, यूँ इस प्रकार से करेंगे। थोड़ा मुँह खोल दें, इसी प्रकार से दूसरी साइड में करेंगे। ये पार्ट्स लगाएं नाक के अंदर और थोड़ा मुंह खोल दें, और फिर अच्छी तरह से इसको ऊपर उठाएं।
इसी तरह से आप नाक के इस अपोजिट भाग को दबाएं और प्रेस करें। श्वास से सारा पानी बाहर निकालें जितना अंदर रुका हुआ है। एक बूंद भी अंदर ना रहने पाए, इस तरह से आप ये करें। अब मैं आपको इन दोनों के फायदे गिनाता हूँ। पहले मैं आपको सूत नीति के बारे में बताता हूँ। कई बार व्यक्ति को जुकाम रहने से, लगातार जुकाम ठहरने से नाक के अंदर मांस बढ़ जाता है और वह बड़ा मांस जब हम सांस लेते हैं उसमें रुकावट पैदा करता है, अर्थात व्यक्ति आराम से सांस नहीं ले सकता, जिसके कारण व्यक्ति दमा तक का शिकार हो जाता है। अगर ये ज़्यादा बढ़ जाए तो और भी परेशानी पैदा हो जाती है। तो इसके साथ साथ नज़ला जुकाम तो हो ही जाता है। ये मैं बताऊंगा। बड़े नाक में जो मांस बढ़ जाता है उसको दुरुस्त करने के लिए हम सूत नीति का इस्तेमाल करते हैं। जैसे एक कहावत है, रस्सी आवत जावत देख कर पत्थर परत निशान, अर्थात उसमें कहा गया है कि एक रस्सी पहले जब हम कुएं से पानी निकाला करते तो उसमें बाल्टी को रस्सी से बांध दिया करते और कुएं से पानी निकाला करते। उसमें एक पत्थर का टुकड़ा लेते, वो आगे करते ताकि उसके सहारे से रस्सी अंदर चली जाए और उसी के सहारे से वापस आ जाए। तो इसके आने जाने से क्या हुआ कि पत्थर पर भी निशान पड़ गया है। तो ये ऊपर उठा मांस नाक के अंदर जो हमें सांस लेने में दिक्कत पैदा कर रहा है, तो इसको बार बार आगे पीछे डाल करके सूत नीति को हम खींचेंगे आगे पीछे, तो उसमें ये नाक में बढ़ा हुआ मांस अपने स्थान पर आ जाता है, अर्थात व्यक्ति आराम से सांस लेने लग जाता है। फलस्वरूप क्या होता है, हमारा दमा जो नाक के कारण दिक्कत पैदा कर रहा था सांस लेने में हमें, वो उसमें आराम मिलता है, राहत मिल जाती है, अर्थात व्यक्ति दमे जैसी बीमारी से छुटकारा पा लेता है। इसी तरह से नज़ला, जुकाम, खांसी, सिर दर्द, इन बीमारियों में विशेष लाभ होता है। अब हम ये देखते हैं कि इसको उपयोग कैसे करें। ये इसके अंदर थोड़ी चेतावनी भी मैं देता हूँ आपको। ये आपने आसान क्रिया समझकर खुद घर पर नहीं करनी चाहिए, बल्कि किसी व्यक्ति के देख रेख में जो इसमें ट्रेंड हो, उसकी देख रेख में ही आप ये करें। आपको व्यक्ति समझाएगा, ये करवाएगा, उसके अनुसार ही आप करेंगे तो धीरे धीरे ये मांस अपने स्थान पर आ जाएगा, अर्थात हमें नज़ला, जुकाम, खांसी, सिर दर्द, बदन दर्द और हमें दमा जैसी बीमारियों से आराम मिल जाएगा। अब हम आपको बताते हैं जल नीति के बारे में। जल नीति में ऐसा है कि जो नाक के अंदर मल रह गया है उसको साफ करने के लिए हम इस लोटे के द्वारा, जो कि टूटी इसमें लगी हुई है, उसके माध्यम से हम नाक की सफाई जल नीति के माध्यम से करते हैं, जैसा कि मैं आपको पहले दिखा चुका हूँ। इसमें भी उसी तरह से अगर ये आप आराम से लगातार करते रहते हो तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि आपको सिर दर्द हमेशा हमेशा के लिए इस बीमारी से छुटकारा मिल जाएगा, सिर दर्द से, अर्थात अपना काम जो भी आप दिन भर करते रहते हैं आराम से कर लेंगे। इसके साथ साथ ही जैसे मैं आपको बताता हूँ सूत नीति के बाद में जल नीति करना अति आवश्यक है। तो अगर इसमें ये
दुर्गंध असाज 2, इसमें अड़ंगा फंसा हुआ है, नाक के अंदर मल फंसा हुआ है, वो जल नीति के द्वारा बाहर आ जाएगा। तो इसलिए मैं आपको समझा चुका हूँ कि जल नीति भी देख रेख में करें। कई बार ऐसा होता है एंगल गलत होने के कारण नाक में पानी घुस जाता है और बड़ी परेशानी पैदा कर देता है। तो इसीलिए दोबारा मैं ही आप ये चेतावनी जरूर देता हूँ कि किसी व्यक्ति की देख रेख में ही आप ये करें जो कि आपको अच्छी तरह समझा सके, आपको अच्छे से करवा सके। तो आज मैं इतना ही आपको समझाऊंगा कि आप आराम से जल नीति सूत्र नीति करें, लेकिन किसी व्यक्ति की देख रेख में। हाँ, एक थोड़ी भूल रह गई है पानी के बारे में कि जो हम पानी प्रयोग करते हैं जल नीति के लिए वह कैसा होना चाहिए, वह मौसम अनुकूल होना चाहिए। अगर गर्मी है तो सामान्य पानी का प्रयोग हम कर सकते हैं, अगर सर्दी का मौसम है तो गुनगुना पानी का इस्तेमाल हम करेंगे। उसमें थोड़ा सा मामले सेंधा नमक मिला सकें थोड़ा सा, और हम उसके द्वारा फिर इसको आराम से कर सकते हैं। बड़ी इलायची भी इसमें डाल सकते हैं, बड़ी इलायची सेंधा नमक ये डाल करके एक चुटकी, और पानी को अच्छी तरह उबालें। उबलने के बाद ठंडा होने पर पानी लुटिया के माध्यम से हम नाक के अंदर पास करेंगे तो निसंदेह आप इन रोगों से मुक्ति पा सकते हैं। इति ओम सम।